आज आपको बताऊंगा उत्तरी कार्डिनल पक्षी बारे में। यह एक आकार पक्षी जो अमेरिका में पाया जाता है। यह अपने चमकीले और लाल रंग के कारण जाना जाता है। खासकर नर सर्वाहारी होते हैं, बीज और व फल कीड़े खाते हैं। यह झाड़ीदार इलाकों में ज्यादा पाया जाता है। कल हो सूरजमुखी बीज इन्हें ज्यादा पसंद है। अमेरिका का सभी जंगलों में पाया जाता है। उत्तर कार्डिनल पक्षी यह अपने घोंसलों को आमतौर पर आसपास ही रहते हैं और नर मादा दोनों ही साथ रहते हैं। माना गया कि सबसे अमेरिका में उपनगरीय में पाया गया है। भाग 2 देखने के लिए सब्सक्राइब करें।